बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज जो रेसिपी लेकर आई हूँ वो है सुहांजना गोश्त। बहुत ही मज़ेदार बनती है, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सुहांजना को पहले हम बॉयल करेंगे और 2 बार बॉयल करेंगे। इसका मैं आपको बताऊँगी किस तरह से आपने इसको बनाना है। आए आपके साथ इसके इंग्रेडिएंट शेयर करते हैं। सबसे पहले हम गोश्त लेंगे, आधा किलो मटन है ये, आप बीफ भी ले सकते हैं, चिकन भी ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। उसके अलावा आप एक बड़ी टमाटर लेंगे, एक अदद बड़ा टमाटर, 5 से 7 जब्बे लहसुन के, एक प्याली हरी प्याज लिए मैंने, और हरी मिर्चें हैं जी 5 से 7 अदद। और ये है सौंजना। इसको आपने सबसे पहले पानी बॉयल करना है और उसके अंदर सौंजना को डाल देना है साफ़ करके। डालने के बाद आपने 10 मिनट इसको कुक करना है। उसके बाद आपने इसको छान लेना है। उसके बाद आपने दोबारा से इसको पैन में डालना है पानी के साथ। पानी दोबारा डालेंगे मतलब दोबारा से इसको बॉयल करेंगे 10 मिनट के लिए, और फिर आप इसको छान लेंगे और इसको इस तरह से अच्छे से निचोड़ के रख लेंगे। ये अब हमारा सौंजना तैयार हो गया जी। ठीक है, बनाने के लिए अब हम क्या करेंगे, कुकर के अंदर हम 1 गिलास पानी का डालेंगे, 1 से 2 गिलास पानी के। प्याज, टमाटर और लहसुन हमने इसके अंदर डाल दिया। गोश्त भी डाल देंगे और स्पाइसेस जो डालेंगे उसमें आप डालेंगे आधा खाने का चम्मच हल्दी, आधा खाने का चम्मच सूखा धनिया, 1 खाने का चम्मच नमक, 1.5 खाने का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। ठीक है, ये 4 आप स्पाइसेस जो हैं वो उसके अंदर डाल देंगे। गोश्त डालेंगे, प्याज डालेंगे, लहसुन डालेंगे और टमाटर डालेंगे, और 15 मिनट के लिए हम इसको कुकर बंद करके रख देंगे। विसल जब स्टार्ट होगी उसके बाद आप इसके टाइम जो है वो नोट करेंगे। ठीक है, ओके जी। अब ये टेंडर हो चुका है, 15 मिनट्स गुजर चुके हैं। कुकर हमने खोल लिया और ये गोश्त हमारा टेंडर हो गया। अब 1 कप रेगुलर कप जो होता है वो ऑयल का डालेंगे और इसको अच्छी तरह से हम फ्राई कर लेंगे गोश्त को जी। तो इसकी भुनाई हो रही है, बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है। ये देखिए, इतनी भुनाई होती है कि गोश्त जो है वो उसकी स्मेल ना रहे। अब ये देखिए नीचे ये लगना शुरू हो गया है। गोश्त की मैं इतनी भुनाई करती हूँ। ठीक है, इससे बहुत ही मज़े का बनता है खाना। तो अब हम इसके अंदर दही डाल देंगे। तकरीबन आप 4 से 5 टेबल स्पून दही के डाल दें, इससे बड़ा अच्छा सा एक टेस्ट आएगा। ठीक है, इसको अब हमने कुक कर लिया अच्छे से, दही डाल के भुनाई कर ली गोश्त की। अब हम हरी मिर्चें और सौंजना जो हमने पहले से इसको बना के रखा हुआ था, मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से आपने इसको बनाना है। इसको अब हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और 10 से 15 मिनट के लिए हल्की आंच पे आप इसको रख देंगे। ठीक है, उसके बाद आप गार्निशिंग करना चाहें तो हरा धनिया वगैरह आप डाल सकते हैं जी। तो अब इसको रख दिया मैंने 15 मिनट के लिए जी। तो ये देखिए तैयार है। अब हम इसको डिश आउट करते हैं जी। तो जनाब ये है सुहांजना गोश्त जो बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। आप भी ज़रूर खाएं, इसके बहुत से फ़वाइद हैं। ये हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है और आप इसको ज़रूर खाएं, बनाएं भी और खाएं भी। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।